गुड मॉर्निंग दोस्तों। सुबह हो चुकी है। कल रात मैं 2 बजे वापस अपने घर आ चुका हूँ। माहौल काफ़ी गर्म था, मौसम बहुत सर्द था। मैं स्टेशन से बाहर निकला, मैंने देखा कुछ नया रिनोवेशन हो गया है हमारे शहर में। ये सारे इंसान खड़े हैं, कोई इन्हें स्टैचू बोल के चला गया है। अरे कोई तो इन्हें रिलीज़ करो। लगता है कल सुबह उठ के मुझे ही जाना पड़ेगा इन्हें रिलीज़ करने के लिए। खैर स्टेशन सुंदर दिख रहा था। हर हर महादेव।